ये देखो दोस्तों, ये बिल्ली का बच्चा अपनी माँ से बिछड़ गया और तब ये कोबरा है। आपको लग रहा होगा इसको डसने के लिए खा रहा है, नहीं, इसको उठा के ले जाएगा और इसकी माँ के पास छोड़ देगा। ये देखो, और ये देखो, ये शेर किसी जानवर का शिकार करके ले जा रहा था, तभी सांप ने इसको डस लिया और शेर यहीं पे घस खा के गिर गया। फिर इसके बच्चे आए और बच्चे अपनी माँ को देखकर बहुत। या अल्लाह, जो इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करके कमेंट में तेरा नाम लिखता है, तू उसके बच्चों को सलामत रखना। आमीन।